Hello student, good evening. Will be read sound of U. Make new words. अब हमें sound of U के वर्ड्स बनाने हैं. तो साउंड ऑफ यू के किस किस के वर्ड बनाने हैं हमें? यू जी, जिसमें यू जी यूज होता है. तो कौन कौन से वर्ड होते हैं वो? एम यू जी मग, एच यू जी हग, जे यू जी जग. ओके, मग हग जग. क्लियर. अब बनाएंगे हम यू वी के वर्ड, जिसमें यू बी यूज होता है. किस किस में यू बी यूज होता है? सी यू बी कप, आर यू बी रब, टी यू बी टब. ओके, कब रब टब. क्लियर. अब बनाएंगे हम यू टी के वर्ड, जिसमें यू टी यूज होता है. एन यू टी नट, सी यू टी कट, एच यू टी हट, नट कट हट. ओके. अब बनाएंगे हम यू एन के वर्ड, जिसमें यू एन यूज होता है. किस किस में होता है यू एन? एस यू एन सन, बी यू एन बन, आर यू एन रन. ओके, सन बन रन. क्लियर. अब बनाएंगे हम यूपी के वर्ड, जिसमें यूपी यूज होता है. किस किस में होता है? सी यू पी कप, एस यू पी शप, पी यू पी पप, कप शप पप. ओके. अब बनाएंगे हम जिसमें एल यू ई यूज होता है. किस किस में होता है एल यू ई? बी एल यू ई ब्लू. क्लियर. जी एल यू ई ब्लू. ओके. अब ऐसे ही ये आपको भी रीड करने हैं.